अजबेला को पहचानो, वो नजर का एक खूबसूरत धोखा है। पता नहीं कितने हसी नौजवान उसके हुस्न जवानी के भूल भुलैयों में गुम होकर रह गए। क़िबला चचा जान, आप यकीन करें, मैंने आज तक अजबेला में कोई बुराई नहीं देखी, कोई ऐब नहीं देखा। वो तो हूर जैसी पाक नेक और मासूम है। हुजूर को जरूर कोई गलत फहमी हुई है। गलत फहमी का शिकार तो तुम हो बरखुदार। जब किसी मर्द को किसी औरत की बुराइयां भी अच्छी लगने लगे तो समझो वो इंसान जिंदगी के ऐसे खतरनाक रास्ते पे जा रहा है जहां उसे जलील होने और पछताने के अलावा और कुछ नहीं मिलेगा। ये आप अजबेला पर इल्जाम लगा रहे हैं हुजूर? इल्जाम नहीं, अंजाम से खबरदार कर रहा हूं बरखुरदार शहजादे। आए आशिक ज़ार अजबेला, याद रख, बिच्छू का काटा रोता है, सांप का काटा सोता है, लेकिन ऐसी औरत का काटा न रोता है न सोता है, बल्कि पत्थर बनकर जिंदगी खोता है। बस चचा जान, क़िबला मोहतरम, बस। मैं अजबेला की शान में ये गुस्ताखियां बर्दाश्त नहीं कर सकता। आपकी तरबियत, मेरी तहजीब व तमीज और अदब ये इजाजत नहीं देती कि आप जैसी अजीम बुजुर्ग हस्ती से मैं गुस्से व बदतमीजी से पेश आऊं। इसलिए अब मैं ये महल छोड़कर जा रहा हूं। खुदा हाफिज। गुलफाम, शहजादे गुलफाम, ये महल छोड़कर न जा, मेरे रक्त में जिगर। ये फैसला आपका गलत है मेरे सरताज। आप इस महल को और हम सबको छोड़कर जा रहे हैं। आप हमारा और उन मासूम बच्चों का कुछ तो ख्याल कीजिए। हम कुछ सुनना नहीं चाहते, हमें जाने दीजिए। हम आपको जाने नहीं देंगे। शाह जमानी बेगम, आप हमारे रास्ते की दीवार ना बने वरना गिरा दी जाएंगी। गिरा दीजिए, अपने कदमों में मेरी कब्र बना दीजिए, पर उस खतरनाक औरत के पास मैं आपको जाने नहीं दूंगी। हट जाइए सामने से। आप ये महल और हम सबको छोड़कर मत जाइए। आपको अल्लाह का वास्ता, आप हमें बताइए कि आपने हमसे आंखें क्यों फेर ली हैं? देखिए, देखिए इन आंखों में, देखिए, हम आपकी वही शाहजमानी बेगम हैं, आपके नूरे नजर शहजादों की माँ हैं हम। यूं बेसहारा मत कीजिए सरताज। बेसहारा कहाँ है आप? क्या कमी है आपको? महल है, खादिम है, गुलाम है, कनीजे हैं, हुकूमत है, खानदानी इज्जत है, बेपनाह दौलत, हीरे मोती जवाहरात हैं, सब कुछ है आपके पास। ये सब बेकार है आपके बिना, कंकर पत्थर है हमारे लिए। एक बीवी को सिर्फ उसका शौहर और शौहर की मोहब्बत चाहिए, यही दौलत आराम है उसका, चाहे वो महलों के बजाय एक टूटे हुए झोपड़े में ही क्यों न रहे। ये वक्त फिजूल बातों का नहीं है। अजबेला पर किसी ने जादू किया है, अगर मैं वक्त पर नहीं पहुंचा तो वो मर जाएगी, हमें जाने दीजिए। सुना है वो तो खुद जादूगरनी है, पराए मर्दों को अपने बस में कर लेती है। वो जो आपसे प्यार जता रही है, जरूर उसका कोई भेद होगा, जरूर उसका कोई लालच होगा। लालच? क्या लालच हो सकता है? अगर हमारे जजीरे गौहर नाप की सल्तनत में लालो गौहर हीरे पैदा होते हैं तो उसके जजीरे मरजान में भी मुंगा मोती, अनमोल नगीने और पत्थर पैदा होते हैं। अरे वो हमसे ज्यादा अमीर है, वो कोई मामूली हैसियत की मलिका नहीं है। बड़े बड़े शहजादे उसके हुस्न की एक झलक देखने के लिए तरसते हैं और वो हमारे लिए तरसती है, तड़पती है, आहें भरती है। हम नहीं जाते हैं तो मरने के करीब हो जाती है। हमारी सूरत देखे बिना उसे चैन नहीं आता, नींद नहीं आती। अरे वो तो वफा की मिसाल है, सिर्फ हमारे लिए बेहाल है। हम उसे छोड़ दें, उस पर शक करें, उसे धोखा दें,
उसे बेवफाई करें? हमारा जमीर हमें ये इजाजत नहीं देता। और आपका जमीर ये इजाजत देता है कि आप अपने बच्चों पर जुल्म करें, बीवी से बेवफाई करें? खामोश! थप्पड़ मार देना और जवाब बनना पड़े तो खामोश कह देना कितना आसान है मर्दों के लिए। बस ये हमारा आखिरी फैसला है कि आपको एक फर्मा बरदार शौहर परस्त बीवी की तरह अपने शौहर की खुशी को अपनी खुशी बना लेना चाहिए। ये खुशी नहीं, खुदकुशी है औरत के लिए। मर्द की इस खुशी में आबाद घर की बर्बादी है। गुस्ताखी से बाज आओ और हमें जल दो। हम आपको नहीं जाने देंगे अब्बा हुजूर। हमें छोड़ के मत जाइए अब्बा हुजूर। हट जाओ, जाने दो। हट जाओ नालायको। मेरे बच्चों देखिए, इन बच्चों की हालत तो देखिए। हम पर नहीं तो कम से कम बच्चों पर तो रहम कीजिए। एक दिन वो था जब इनको जरा सी खराश, जरा सी चोट लग जाती थी तो आप बेचैन हो जाते थे, रात रात भर जागते थे। और आज खून में नहाए आपके सामने खड़े हैं और आपके दिल पर कोई असर नहीं हो रहा। इस औरत की मोहब्बत ने आपका दिल पत्थर का बना दिया है। चाबी दो, चाबी दो। हाफिज ताजे सुल्तानी, मारे सिया हट जा, मुझे ताज लेने दे, हट जा। ये देख ए मुहाफिज, मैं इस ताजे सुल्तानी का खानदानी वारिस शहजादा गुलफाम हूं। ये नगीना सबूत है मेरे वारिस होने का, हट जा, हट जा। अजबेला, मैं आ रहा हूं। अजबेला, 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 जाने गुलफाम कहां तुम? देखो हम तुम्हारी तंदुरुस्ती का ताज लाए हैं। अजबेला, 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 अजबेला। Thank you.
आंख ना खुल जाए। बेगैरत, बेशर्म, तेरी आगोश में एक और गैर इंसान। अरे गैर तो तू है मेरे आशिक नादान। हाय, ये तो मेरा महबूब है, दिलबर है, परगवान। क्या बात है जाने मन, इस बच्चे को क्या बता रही थी तुम? ये बता रही थी मेरे महबूब कि मैं तुम्हें किस कदर दिलो जान से प्यार करती हूँ। शुक्रिया है जानो दिल, प्यार भरा शुक्रिया। तो तूने मुझसे प्यार नहीं किया, धोखा किया है मुझसे, धोखा। फरेबी, मक्कार। अरे मैं अपने हरे भरे घर को तेरे प्यार की आग में जला कर आ रहा हूं, अपने महल को छोड़कर, अपने बूढ़ों से मुंह मोड़कर, अपनी नेक बीवी और मासूम बच्चों के आंसुओं को ठुकरा कर तेरे प्यार के दामन में आया। लेकिन गुनहगार औरत, तेरा दामन तो दगाबाजी और बेवफाई से तार तार है, तू बहुत जालिम और मक्कार है। ना, जलील और बेवफा तो तू है, तू जो अपनी बीवी और बच्चों का वफादार नहीं हुआ, वो मेरा वफादार क्या होगा? बेवकूफ आशिक, जब तू अपनी बीवी से छुप छुप कर मेरे पास आकर मोहब्बत किया करता था, तो मैं अक्सर सोचती थी कि तू कितना जलील, बेवफा और पत्थर दिल शौहर है, जो अपनी नेक और शौहर परस बीवी को अपने पैर की जूती समझता है, और मुझ जैसी औरत के तलवे चाटता है। अरे हम तो हैं जो हैं, पर तू फेर, लानत है तुझ पर नालायक मर्द, तू। हाँ मैं इसी लायक हूँ, इसी लायक हूँ मैं, लेकिन अब मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया है। मेरे बुजुर्ग चचा जान ने सही कहा था कि तू साहिरा है, जादूगरनी है। मैं साहिरा हूँ, जादूगरनी हूँ, पर तू बड़ा नाफरमान भतीजा निकला, अपने बुजुर्गों को रोता छोड़कर ये ताज उठा लाया। लेकिन ऐ साहिरा, मैं ये खानदानी ताज सुल्तानी तुझे नहीं दूंगा। अच्छा, नहीं देगा? तू नहीं देगा तो हम ले लेंगे। मेरे महबूब बरगवान, जरा इसे अपना जलवा तो दिखाओ। देख।
देख मेरा मतलब पूरा हुआ। इस करामाती सुल्तानी ताज के मेरे सर पर आते ही मैं तेरी सल्तनत की मालिक हो गई। वो खूबसूरत जजीरा बदसूरत हो गया। तेरा आबाद शहर बर्बाद हो गया। बाजार, मोहल्ले, महल सब पहाड़ों में और उजाड़ मैदानों में बदल गए। गुलिस्तान वीराने बन गए और इंसान समंदर और तालाबों में मछलियां बनकर कैद हो गए। अब कोई भी अल्लाह का बंदा या अल्लाह का पाक कलाम और शमशीर सुलेमानी मुझ तक नहीं पहुंच सकते। साल के आखिरी महीने की चांद रात को मैं और मेरा महबूब बरगवान कभी न मरने वाली शैतान की औलाद बन जाएंगे। शैतान की औलाद। डर जा। Alif Layla, Alif Layla, Alif Layla, Alif Layla,